हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड आई होप यू आर ऑल डूइंग गुड। तो आज मैं आप सभी को लेकर चलने वाला हूँ यार केटीएम के शोरूम में, बिकॉज गोरखपुर में अभी मैंने मैनेजर्स बात की और मुझे मालूम चला कि केटीएम की नई वाली BS6 KTM 250 आ चुकी है एंड टेस्ट राइड के लिए आई थिंक अवेलेबल है या नहीं है, मुझे लाइक सीरियसली आइडिया नहीं है। चल के वहाँ पता करेंगे एंड तुरंत पहुँचते हैं शोरूम पे, बिकॉज मुझे 2 बजे पहुँचना था और अभी 1:30 बज चुके हैं ऑलरेडी। तो जल्दी से पहुँचते हैं एंड बहुत ही एक्साइटिंग रहने वाला है, बिकॉज KTM गाड़ी का यार मैंने आज तक अभी ऐसे पर्सनली शोरूम में जाके कभी शूट नहीं किया है। बाहर तो किया था 390 का बट वो BS4 थी एंड BS6 की 250, तो यार एकदम ही नहीं है मेरे लिए, नया एक्सपीरियंस रहने वाला है। शोरूम पहुंचने के बाद आज सभी चीज़ के बारे में गाड़ी की बात करेंगे, लाइक उसके एग्जॉस्ट, पावर, प्राइस, इन 3 चीज़ पे सबसे ज़्यादा फोकस करेंगे एंड और भी चीज़ें जो भी नई दिखेंगी और जो भी बताने लायक रहेंगी वो सारी चीज़ें आप सभी के साथ शेयर करेंगे। तो तुरंत पहुंचते हैं शोरूम पे, तब तक आप सब ये टाइम लैप्स एंजॉय करो। When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I सो गाइज आई फाइनली मेड इट टू द KTM शोरूम और मेरे पीछे है अभी शोरूम और अब शोरूम में एंटर करते हैं। आप सभी को दिखाते हैं ड्यूक 250 एंड मेरे सामने ही खड़ी है। दो मॉडल, 2 कलर्स टोटल अवेलेबल हैं। अभी मैंने भैया से बात की और अब एंटर करते हैं, आप सभी को भी दिखाते हैं और सब कुछ के बारे में आज बात करेंगे हम ड्यूक 250 के बारे में। for you. Oh, I regret for losing the तो one. गाइस मेरे सामने खड़ी है 2 कलर्स की ड्यूक 250 एंड दोनों ही कलर्स बहुत ही प्यारे हैं। एक बार सबसे स्टार्टिंग में आपको इस गाड़ी का सिनेमैटिक दिखा देता हूँ, बिकॉज इस गाड़ी का सिनेमैटिक लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिकॉज बहुत ही प्यारी लग रही है गाड़ी। तो सबसे पहले एक बार सिनेमैटिक आप सभी को दिखा देते हैं, उसके बाद ही आगे की बात करेंगे। एंड शोरूम अभी यार पूरा खाली है, बिकॉज भैया अभी तुरंत ही बाहर गए हैं एंड मुझे लाइक ऐसे अकेले शूट करने का मौका मिल रहा है। सबसे पहले से आप सभी को सिनेमैटिक दिखा देता हूँ, उसके बाद ही इस गाड़ी के बारे में और भी बात करते हैं। Who loved me for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but know that सो गाइस अब बात करते हैं इस गाड़ी के बारे में। तो गाड़ी यार बहुत ही प्यारी लग रही है, लाइक बहुत ही बीस्ट गाड़ी लग रही है, बिकॉज लुक वाइज तो किल कर रही है एकदम। फर्स्ट कलर जो अवेलेबल है हमारे पास वो है ये सिल्वर मेटेलिक एंड सेकंड कलर जो अवेलेबल है वो है डार्क गलवानो। तो ये दोनों कलर ही बहुत ही बेस्ट लग रहे हैं। मेरी तो पर्सनल प्रेफरेंस यही गाड़ी रहेगी अगर मुझे लेना हो, सिल्वर मेटेलिक, बिकॉज ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है सामने से। दिस इज न्यू ड्यूक 250 एंड ये BS6 मॉडल है। इसके इंजन की बात करें तो 248 सीसी का इंजन लगा हुआ है इसमें, सिंगल सिलेंडर 4 वॉल्व लिक्विड कूल्ड फ्यूल इंजेक्टेड। मैक्सिमम पावर की बात करें यार तो 9000 RPM का पावर जनरेट करती है ये। और मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो इसका पीक टॉर्क है 24 न्यूटन का, जो कि 7500 RPM पे जनरेट होता है। तो गाड़ी तो यार पावर मामले में बहुत ही बेहतर है। पुरानी वाली ड्यूक 250 एंड नई वाली ड्यूक 250 में डिफरेंसेस क्या है, मेजर डिफरेंसेस मुझे तो देखने में यार 3 ही लगे। वो तीनों डिफरेंस मैं आप सभी के साथ शेयर कर देता हूँ। फर्स्ट वन इज कलर। पुरानी वाली ड्यूक 250 में इतने वेरिएंट्स नहीं थे, बट नई वाली ड्यूक 250 में काफ़ी नए कलर्स निकाले गए एंड जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे हैं। सेकेंड जो मेजर डिफरेंस मुझे समझ में आया वो है प्राइस का। एंड प्राइस में ज़्यादा तो चेंजेस नहीं है, लाइक पुरानी वाली जो ड्यूक 250 आती थी उसकी प्राइस है एक्स शोरूम 1,98,000 एंड जो नई वाली ड्यूक 250 है इसकी प्राइस पड़ेगी एक्स शोरूम आप सभी को 2,02,000 की। तो प्राइस में तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, 4,000 रुपये का अंतर है। तो उतना चल सकता है किसी भी ड्यूक लवर के लिए, बिकॉज गाड़ी बहुत ही अच्छी है। थर्ड डिफरेंस यार जो कि आप सभी को मालूम है कि ये BS6 मॉडल है, पुरानी वाली जो थी वो BS4 मॉडल थी एंड FI टेक्नोलॉजी ड्यूक में पहले भी आता था एंड इसमें भी है, तो वो तो नई चीज़ नहीं है। बस ये BS6 वेरिएंट है, वो BS4 वेरिएंट थी। बाकी गाइस सिल्वर मेटेलिक कलर में ब्लैक अलॉय के साथ आ रहा है और यहाँ पे ड्यूक की ब्रांडिंग की गई है, ड्यूक का स्टिकर लगा हुआ है। और पहले जो डिज़ाइन था इसे ब्लैक कलर में निकालती थी ड्यूक, बट सिल्वर मेटेलिक कलर में फर्स्ट टाइम हो रहा है कि इसे सिल्वर कलर में निकाला गया है। और फिर आप पीछे के साइड आते हो तो आपको ऊपर दिखाई देता है कि सीट के जस्ट बगल में ये स्टिकर KTM का लगा है, जो कि पहले ड्यूक 250 में नहीं लगा हुआ मिलता था, बट इस वाले में इसे इंट्रोड्यूस किया गया है, लाया गया है। और हैंडल की बात करें तो ये
पुरानी वाली ड्यूक 50 में ऐसे नहीं था, यहीं तक था, बट लाइट की सेफ्टी के लिए इसे और एक्सटेंड किया गया है एंड नई वाली में इसे भी लेते आए हैं। यहाँ पे गाइस ड्यूक 250 की बहुत सही तरीके से लाइक ग्राफिक्स लगी हुई है सिल्वर मेटेलिक कलर में और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है देखने में। बात करें अब ऑरेंज वाले की जिसे डार्क गैल्वेनो कलर बोला जा रहा है, तो इसकी बात करें तो ड्यूक 250 में फर्स्ट टाइम हो रहा है कि ऑरेंज कलर का एलॉय व्हील मिल रहा है, बिकॉज अभी तक सिर्फ और सिर्फ ब्लैक आता था, तो ये एक नई चीज़ देखने को मिली मुझे अभी तक ड्यूक 250 में। पुराने वाले ड्यूक 50 की तरह ये भी ब्लैक कलर का है, बट नए वाले में सिल्वर मेटेलिक में ये सिल्वर कलर का दिया हुआ है एंड इस वाले में ब्लैक कलर का दिया हुआ है, तो यही सारे चेंजेस हैं। एंड फिर इसमें भी ऊपर आते हैं तो यहाँ पे स्टिकर लगा हुआ है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है, KTM की ब्रांडिंग यहाँ की गई है। डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले यार पूरा सेम है पुरानी वाली ड्यूक की तरह। लाइक डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे स्पीड दिखाता है, यहाँ पे फ्यूल दिखाता है, गाड़ी में कितना पेट्रोल है, इधर टेम्परेचर दिखाता है, यहाँ गियर दिखाता है, यहाँ अदर इन्फॉर्मेशन दिए रहते हैं एंड यहाँ पे दिखाता है गाड़ी न्यूट्रल में है या नहीं, इंजन, ABS ये सब चीज़ शो करता है एंड साइड इंडिकेटर्स ऊपर शो करते हैं यहाँ पे एंड यहाँ पे शिफ्ट RPM लिखा हुआ है एंड ये डिनोट करता है कि अगर आप RPM लाइक फर्स्ट गियर में 2000 RPM तक रहना चाहिए, उससे एक्सीड करते हो तो यहाँ रेड लाइट जलने लगेगी। ये साइड स्टैंड इंडिकेट करता है एंड मोड्स पे आप क्लिक करेंगे तो लाइक क्लिक किया तो सर्विस दिखा रहा है, सर्विस के नोटिफिकेशन आपको इस पर दिखाई देंगे। तो एक्चुअल फ्यूल किलोमीटर पर आवर कितना दे रही है गाड़ी एवरेज वो दिखाता है, उसका फ्यूल रेंज दिखाता है और सर्विस दिखाता है एंड नीचे यहाँ पे टाइम लिख के आता है, तो ये पूरा इसके डिस्प्ले में ये सारी चीज़ें दिखाई दे देती हैं। एंड यार एक चीज़ और फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा, नई वाली जो BS6 रॉयल एनफील्ड की लॉन्च हुई थी उसमें मैंने आप सभी को एक बार बता चुका ऑलरेडी कि जब गियर में गाड़ी रहेगी एंड स्टैंड लगा हुआ है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, या फिर स्टार्ट हो भी जा रही है न्यूट्रल में अगर तो गियर लगाते ही गाड़ी बंद हो जाएगी, तो वो फीचर काफ़ी अच्छा है सेफ्टी के लिए अगर आप सभी देखते हो। अब आप सभी को इस गाड़ी का एक बार एग्जॉस्ट का साउंड सुनाते हैं कि एग्जॉस्ट का साउंड कैसा है इस गाड़ी का। तो गाइस गाड़ी के लिए तो सिर्फ इतना ही, और अब भैया से जानते हैं गाड़ी के बारे में, थोड़ी सी ब्रीफिंग ले लेते हैं। और बाय द वे भैया का इंट्रो करा दूं, भैया का नाम है सत्य प्रकाश एंड ही इज़ द शोरूम मैनेजर ऑफ KTM गोरखपुर। हेलो गाइस। भैया आप एक बार हमारे ऑडियंस को बता दीजिए, लाइक गाड़ी का थोड़ा ब्रीफिंग दे दीजिए कि गाड़ी के मेन हाईलाइट्स क्या हैं। गाड़ी 2 कलर वेरिएंट में अभी अवेलेबल है। इसमें डार्क गैल्वेनो कलर और सिल्वर कलर दोनों कलर में गाड़ी अवेलेबल है। अभी इसमें डुअल चैनल ABS बोस कंपनी का आ रहा है और इसका वेट टोटल 161 kg है, जो कि वेट एंड पावर रेशियो के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। और इसमें आपको एलॉय व्हील मिलेगा, और जब पहले एलॉय व्हील ब्लैक कलर का आता था, अभी इसमें ऑरेंज कलर का एलॉय व्हील है ना, कंपनी ने इम्प्लीमेंट किया है, आप वो भी चेक कर सकते हैं। LED टेल लाइट है इसमें, आप वो भी देख सकते हैं। फ्यूल टैंक इन्होंने 13.5 लीटर का किया है। चेसिस ड्यूक 250 का 2 पार्ट में आता है, जो कि काफ़ी अच्छा होता है। WP का सस्पेंशन लगाया हुआ है। अच्छा, WP का। जी भैया से तो यार लाइक ये ब्रीफिंग मिल गई एंड ब्रीफिंग काफ़ी ज़्यादा है गाड़ी के लिए, बिकॉज पुरानी वाली ड्यूक 250 एंड नई वाली ड्यूक 250 में ज़्यादा कुछ ऐसा मेन हाईलाइट में चेंजेस नहीं है। लाइक कलर चेंजेस है, प्राइस चेंज है और ग्राफिक पहले से काफ़ी एडवांस कर दिया। हाँ, ग्राफिक जो है काफ़ी अच्छा कर दिया, ग्राफिक काफ़ी ज़्यादा एडवांस कर दिया और अब काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है गाड़ी। और नेक्स्ट आने वाली हैं कुछ गाड़ियाँ जिनके बारे में आगे वीडियो ड्यूक 390 एडवेंचर आने वाली है अभी रिसेंटली विद इन 15 डेज। RC 200 ABS, RC 390 ABS और ड्यूक 200 और ड्यूक 390। ओके, हाँ, ये सारे जो है BS6 मॉडल आने वाले हैं। BS6 मॉडल आने वाले हैं और लगातार लाइक ड्यूक के KTM के ब्लॉग्स पढ़ने वाले हैं, तो आप सब ऐसे ही बने रहना और अब आगे और शूट करेंगे और मिलेंगे भैया आपसे कुछ दिनों बाद। बिल्कुल बिल्कुल, मोस्ट वेलकम। ठीक, अब इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये व्लॉग अच्छा लगा होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट करके अपने थॉट शेयर करो कि आप सबको आज का वीडियो कैसा लगा, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। एंड जिस किसी को बाइक परचेस करनी है वो आ जाओ शोरूम में भैया के साथ डिस्कस करके
KTM ड्यूक गोरखपुर आ जाओ और भैया के साथ डिस्कस करके आप परचेस कर सकते हो। जितने प्लान्स हैं वो सब भैया आपको समझा देंगे। चैनल सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलना, ताकि आप सभी को मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। बिकॉज अब आने वाला है कुछ व्लॉग्स ड्यूक से, KTM से रिलेटेड एंड KTM की जितनी बाइक्स BS6 लॉन्च हो रही हैं वो सब आने वाली है गोरखपुर में। तो लगातार व्लॉग्स पढ़ते रहेंगे, तो बने रहना और तब तक के लिए बाय। So in love with you.